बिल्ली सांड को लाल कपड़ा दिखाती और सांड जैसे ही पीछे भागता। वाह क्या ही तरीका है सेब तोड़ने का। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ। दरअसल इस गांव में सभी जानवर मिलकर खेती करते हैं। ये भाई लोग इधर अंगूर तोड़ रहे हैं और कट्टर मशीन भी बड़ी जबरदस्त है। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? खरगोश यहाँ से गाजर निकाल रहे हैं। ये क्या है? मुर्गियाँ इधर अपनी अपनी हाजिरी लगाते और अंदर जाकर लाइन में बैठ जाते और जैसे ये भाई साहब 1 2 3 बोलते। अब देख तू इधर जोगिंदर भाई अंडों को पैक कर रहे हैं और कील ठोकने की बारी आई तो गाय किताब पढ़ते पढ़ते चील कर रही है और बिल्ला खाली बाटली रख देता और आगे से दूध ही दूध। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। साला क्या ही तरीका है दूध निकालने का।